नमस्ते दोस्तों, कल रात बाहर बहुत तेज़ बारिश और तूफ़ान चल रहा था और इसी बीच यह नन्हा सा पक्षी भटक कर मेरे घर के अंदर आ गया। बाहर इतना तूफ़ान था कि यह बेचारा बहुत ज़्यादा डर गया था और इसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने इसे बहुत ही सावधानी से और प्यार से पकड़ा ताकि इसे कोई चोट न लगे। प्रकृति के इन बेजुबानों को मदद करना हम सबका फ़र्ज़ है और मुझे खुशी है कि मैं इस तूफ़ान भरी रात में इसकी थोड़ी सी मदद कर पाया। तो इन बेजुबानों की मदद ज़रूर कीजिएगा।